दोस्तों मेरा नाम है पुष्कर और स्वागत है आपका ओला वाले वीडियो में, जहां पर मैं अपनी ओला S1X 3 किलोवाट वेरिएंट की बात करूंगा कि इसमें एक अलग सा नॉइज़ आता था बैक साइड से, जिसको मैं बताऊंगा कि किस चीज़ का नॉइज़ आता था। तो अपन चलते हैं अपनी स्कूटर पर और नॉइज़ को भी बताता हूँ। वैसे मैंने उसका ताबीज़ बना दिया है, मतलब कि नॉइज़ को ख़त्म कर दिया है। तो फिर भी आप स्कूटर पर चलिए, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर जाए। ये है अपनी ओला S1X और बहुत प्यारी लगती है। वैसे एडवोकेट का स्टिकर लगा लिया है मैंने, और पीछे भी एक शानदार तरीके की पट्टी लगाई है एडवोकेट की, जो कि एकदम, मतलब क्या कहने इस चीज़ के। तो मैं कह रहा था उस नॉइज़ की बात मैं करूं तो जैसे धचके आते थे, थोड़े बहुत खड्डे आते थे, या फिर सीमेंटेड रोड थी, तो उसमें क्या है, ये नंबर प्लेट थी बहुत ही थर्ड क्वालिटी की दी है इस गवर्नमेंट ने। और थोड़ी सी मोटी बनाती तो ज़्यादा रहती, लेकिन कॉस्ट कटिंग बहुत शानदार तरीके से करी है। जो 450 की थी, और उस हिसाब से है नहीं है, 429-20 रुपये ऐसे कुछ लगे हैं। लेकिन मतलब अब करेंगे तो इतने लगते हैं। अब वैसे कॉस्ट में ही आप जो टैक्स भरते हैं उसी में यही है। अगर आप नहीं मंगाएंगे तो 450 के करीब आपको पैसा खर्च करना पड़ेगा। उस हिसाब से है नहीं, इनकी क्वालिटी बिल्कुल रद्दी क्वालिटी की दी है गवर्नमेंट ने। और पहले भी गवर्नमेंट देती थी, लेकिन अब 2019 के बाद में कंपलसरी कर दिया था। तो अब नई गाड़ी है तो ऑब्वियसली ये मिलेगी अपने को, ये नंबर वाली। तो कई लोग तो क्या है, ओला में इधर से और इधर से दोनों तरफ से पिचका लेते हैं, लेकिन मैंने पिचकाया नहीं था, सीधा रखा था। और वैसे पिचकाना ज़्यादा बेटर रहेगा, क्योंकि ये कोने अड़ते हैं, जैसे कि मैंने आगे वाली कर रखी है। और ये क्या है कि ऊपर दो मार दिए और ये पूरा फ्री रहता था। यहाँ से ये देखिए पूरा फ्री रहता था ये, तो ये बचता था, ये इस प्लास्टिक के टच होने पर बचता था। तो मैंने इसका आज ही ये ट्रीटमेंट किया है, इसका ताबीज़ बना दिया। ये देखिए मैंने ऊपर से छेद निकाला, स्क्रू ड्राइवर से आराम से छेद निकल गया। प्लास्टिक भी इतनी क्वालिटी हाई फाई नहीं है, आराम से मेरे को मुश्किल से 1-2 मिनट लगे होंगे। इसमें तो छेद करने में मेरे को 5 सेकंड भी नहीं लगे, यूं ही घुस गया। और ये स्क्रू ड्राइवर से मैंने इसमें भी पेचकस से इसमें छेद कर दिया, और ये वाशर लगा के ये पेच है वो लगा दिया, और पीछे से बोल्ट कस दिया। वो देखिए नट कस रखा है बोल्ट में। तो आप देख सकते हैं, वैसे 5 नंबर की प्लास्टिक है, पीपी प्लास्टिक। तो ये रिसाइकेबल है, बहुत अच्छी वाली प्लास्टिक है वैसे तो, लेकिन सॉफ्ट प्लास्टिक है, लेकिन मेरे को नहीं लगा इतनी शानदार प्लास्टिक है। तो ये मैंने इसका इलाज कर दिया और ये अब बचता नहीं है। तो आपको कैसा लगा वीडियो? और भी इसकी जो प्रॉब्लम्स हैं, इसमें से आवाज़ और भी आती है, वो अगली वीडियो में बताऊंगा। थैंक यू।